وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبهم المنتجبين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة إعزائي محترم یہ محرم کا زمانہ ہے اور امام حسین کا ذکر ہی سب سے اہم مشہور و معروف حدیث کو آپ کے سامنے بیان کرنے کا شرف حاصل کیا جو کہ ہر کتاب میں ہر فریق کے اسلام عالم اسلام میں جتنے بھی فرقے پائے جاتے ہیں ان کی کتابوں میں یہ حدیث پائی جاتی ہے چاہے وہ شیعہ کتابوں میں ہوں اہل سنت کی کتابوں میں ہوں یہ حدیث مختلف کتابوں میں اس کا ذکر ہوا ہے جو پیغمبر اسلام سے نقل ہوئی ہے اور میں آپ کے سامنے جو اس حدیث کو پیش کر رہا ہوں امام حرمین جوینی امام جوینی کی کتاب فرائض السنتین میں یہ حدیث اس کا نقل ہوا ہے کہ پیغمبر اسلام فرماتے ہیں کہ ان الحسین مصباح الہدا وسفینۃ النجاۃ کہ حسین ہدایت کا چراغ ہیں اور نجات کا سفینہ ہے نجات کی کشتی ہے یہ نجات کی کشتی اس کے اندر بہت سے معانی ہیں بہت سے مفاہیم ہیں جو ہم بیان کر سکتے ہیں لیکن دامان وقت میں بھی گنجائش نہیں ہے لہذا اس کے صرف چند نکات کی طرف ہم اشارہ کریں گے ایک تو یہ کہ یہ نجات کشتی نجات کا جو تصور ہے یہ اس وقت ہوتا ہے کہ جب امت کی کشتی کسی طوفان میں کسی منجدھار میں حسین نے نجات دیا ہے اسی لیے سفینۃ النجات ہے البتہ امام حسین ہی صرف سفینۃ نجات نہیں ہیں پیغمبر اسلام نے اپنے تمام اہل بیت کو کہا ہے کہ مثل اہل بیتی کا مثل سفینۃ نوح کہ میری اہل بیت کی مثال جناب نوح کے سفینے کی طرح سے ہے جناب نوح کی کشتی کی طرح سے ہے کہ جو اس کے اوپر بیٹھ گیا من رکبہا نجا ومن تخلف عنہا غرق جو اہل بیت کے سفینے پہ بیٹھ گیا بس اسی کو نجات ہے اور جو اہل بیت سے دور ہوا ان سے کٹ کے ان سے بٹ کے ان سے ہٹ کے چلا تو پھر اس کی نجات کا کوئی سامان نہیں ہے وہ ڈوب کے رہے گا چاہے کوئی بھی ہو اہل بیت سے کوئی ہٹا اہل بیت سے کوئی جدا ہوا من تخلف عنہا فغرق پھر وہ غرق ہو گئے تو یہ تمام اہل بیت کے لیے ہے لیکن امام حسین اس کشتی نجات میں امام حسین کی جو کشتی نجات ہے نا اس میں ایک الگ ہی شان ہے امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کلنا سفن النجات ہم سب سفینۂ نجات ہیں ہم سب اہل بیت سفینۂ نجات ہیں مگر ان سفینۃ جدنا حسین اوسع و اسرع اس کے اندر دو خصوصیت پائی جاتی ہے ایک تو وہ بہت تیز ہے یعنی بہت جلد انسان کو اس کے منزل مقصود تک پہنچا دیتی ہے ساحل نجات پہ پہنچا دیتی ہے بڑی تیز سرعت کے ساتھ بڑی تیزی کے ساتھ زمانہ کم لگتا ہے نجات کا امام حسین کی کشتی میں ایک بات اور دوسری بات یہ ہے کہ اس میں وسعت بھی بہت پائی جاتی ہے میں نے ابھی پچھلے جو جمعہ گزرا ہے اسی علاقے کی مسجد میں اسی موضوع کے سلسلے میں میں نے کچھ بیان کیا تھا بات یہاں تک جو آپ کے سامنے میں نے بیان کی ہے یہ بات وہاں پر بھی بیان کی لیکن کچھ باتیں رہ گئی تھیں تو میں چاہ رہا تھا کہ جو باتیں رہ گئی ہیں میں اسے آگے بڑھاؤں جو باتیں بیان کر چکا ہوں اس کی طرف صرف میں نے اشارہ کر دیا اور اتنا ہی اشارہ کافی ہے اس میں میں نے اشارہ کیا تھا کہ کیسے امام حسین یہ اس دو خصوصیت کے بارے میں وہاں گفتگو کی تھی کہ کیسے امام حسین کی کشتی نجات سری ہے دو مثالیں دی تھی وہاں پر میں کچھ چہروں کو دیکھ رہا ہوں جو وہاں پر تھے کچھ چہرے نہیں تھے میں صرف مثال دے دیتا ہوں آگے جو گفتگو ہوئی تھی وہ ابھی نہیں بیان کر سکتا کچھ بھی جو نہیں بیان کر پایا ہوں میں بیان کرنا چاہ رہا ہوں اور وہ یہ تھی کہ ایک مثال جناب
जनाबे जुहैर रिटायर की थी कि जनाबे जुहैर रिटायर पहले जो है वो इमाम हुसैन के साथ नहीं थे और वो हट हट के चला करते थे इमाम हुसैन के, लेकिन एक मंजिल ऐसी आई जहाँ पर इमाम हुसैन और जनाबे जुहैर रिटायर का फासला नज़दीक में उनका पड़ाव हुआ। तो जनाबे इमाम हुसैन ने जनाबे जुहैर रिटायर को बुलाया और बुलाने के बाद मुख्तसर सी गुफ्तगू हुई और उस मुख्तसर सी गुफ्तगू के बाद जनाब जुहैर कैन का नक्शा ही बदल गया और वो सब कुछ छोड़ के इमाम हुसैन के साथ आया और शहदाए करबला में उनका शुमार हो गया। इतनी मुख्तसर सी गुफ्तगू थी, चंद मिनट की, चंद लम्हों की गुफ्तगू, चंद लम्हों की गुफ्तगू ने इमाम हुसैन की, चंद लम्हों की गुफ्तगू ने जनाब जुहैर को कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया। ये सुरअत है। ये इसी तरह से हम जनाब हुर को देखते हैं कि जनाब हुर जो इमाम हुसैन के मुकाबले में आए थे, इमाम हुसैन का रास्ता रोकने के लिए आए थे, चंद लम्हे की गुफ्तगू हुई, इमाम हुसैन के पीछे जनाब हुर ने नमाज पढ़ी और फिर कुछ और गुफ्तगू हुई, लेकिन इस गुफ्तगू का असर ये हुआ कि उन्होंने अपने दिल में जो जनाब फातिमा के सिलसिले में अकीदत थी, उस अकीदत को उभारा इमाम हुसैन ने और जनाब हुर ने जनाब सैयदा जनाब फातिमा सलामुल्लाह अलैहा के सिलसिले में एहतराम का इजहार किया और उस एहतराम ने, उस मोहब्बत ने जनाब हुर को कहां से कहां पहुंचा दिया कि यजीदी लश्कर से निकाल के सैयद शहदा करबला वालों के उन शहीदों में करार दिया जो सबसे पहले शहीद हुए हैं। जनाब हुर करबला वालों में सबसे पहले शहीद होने वाले, ये मकाम उमर सभा कहां से कहां और कितनी जल्दी, यह है सुरअत। दूसरी बात जिसको मुझे बताना था और जो रह गई थी और मुकम्मल नहीं हो पाई थी बात वहां पर और मैं यहां पर मुकम्मल करना चाह रहा हूं, वो ये कि इमाम हुसैन की कश्ती वसी भी है, वसअत इसके अंदर ज्यादा है और वसअत के लिए मैंने वहां पर ये बात बताया था मस्जिद में कि इस वसअत का एक कुरानी बुनियाद है। अगर हम उस कुरानी बुनियाद को समझेंगे तो समझ में आएगा कि ये जो इमाम हुसैन की कश्ती में वसअत है इसकी कुरानी बुनियाद क्या है। पहले इस कुरानी बुनियाद को समझिए फिर मैं इसकी तरफ भी आऊंगा कि किस तरह से इमाम हुसैन की कश्ती में वसअत पाई जाती है, कितनी वसअत पाई जाती है और ऐसी वसअत हमें फिर कहीं नहीं मिलती है, किसी भी मकसद में नहीं मिलती, किसी भी वज़ में वो वसअत नहीं मिलती जो हमें इमाम हुसैन के वज़ में मिलती है। और उसकी बुनियाद ये है कि कुरान में खुदा रब्बुल आलमीन इरशाद फरमा रहा है तमाम अहले किताब को मुखातब करते हुए, अहले किताब तमाम अहले किताब, कुल या अहले किताब تعالوا الى كلمة سواء بيننا وبينكم ان لا نعبد الا الله، اے اہل کتاب، اہل کتاب سے مراد عیسائی یہودی ہیں، اتنے تو کنفرم ہیں، سبھی لوگ مانتے ہیں کہ یہ اہل کتاب ہیں، کچھ لوگ اور بھی ہیں جن کے لیے کنفرم نہیں ہے، ہو سکتا ہے وہ اہل کتاب ہوں، ہو سکتا ہے اہل کتاب نہ ہوں، میں اس بحث میں نہیں جانا چاہتا، کم سے کم یہودی اور عیسائی کے اہل کتاب ہیں، سب مانتے ہیں اسے۔ قرآن کی وسعت دیکھیے اور ہم جب قرآن کی وسعت دیکھیں نا تو ہم اپنے اندر بھی جھانکیں کہ ہم قرآن سے کتنا دور ہیں، ہماری فکر، ہماری نظر، ہماری سوچ قرآن سے کتنا دور ہے۔ ہم جو انداز قرآن کا ہے اور جس لوگوں کو دعوت اتحاد قرآن دے رہا ہے ہم کہاں ہیں دعوت اتحاد کے سلسلے میں۔ اگر ہم اپنا جائزہ لیں، اپنے معاشرے کا جائزہ لیں تو ہم یہ محسوس کریں گے کہ ہم جو ہیں وہ مسلمانوں کے اندر اتحاد کو انہونی سمجھ رہے ہیں، شیعہ سنی، سنی میں بریلوی اور دیوبندی اور یہ کون سے یہ کون سے یہ کون سے الگ الگ اس میں بٹے ہوئے ہیں اور اتنے جو فرقے بٹے ہوئے ہیں ان کے اندر اتحاد ہو ہی نہیں پا رہا ہے اور ہم اس کو ایک ناممکن سی چیز سمجھ رہے ہیں۔ بڑی توجہ چاہتا ہوں، میں ایک بہت باریک بات بتانا چاہ رہا ہوں، بہت حساس بات بتانا چاہ رہا ہوں، لہٰذا میں توجہات کا طالب ہوں اور وہ یہ کہ ہم جو ہیں ہماری فکر کی کوتاہی اور
कुरान की तालीमात से हमारी दूरी इतनी है कि हम मुसलमानों के अंदर इत्तेहाद को अनहोनी समझ रहे हैं, यानी नामुमकिन सी चीज समझ रहे हैं कि भला ऐसा भी हो सकता है कि सुन्नी शिया आपस में बैठ के इत्तेहाद कर लें, या सुन्नी में भी जो बहुत मुख्तलिफ हैं बरेलवी और देवबंदी और कौम और कौम, ये आपस में इत्तेहाद कर लें, भला ऐसा हो सकता है? ऐसा हम सोचते हैं। क्यों ऐसा सोच रहे हैं? क्योंकि हम कुरान की तालीमात से अभी दूर हैं। कुरान कुछ और कह रहा है, कुरान दायरे इत्तेहाद को इस्लाम से बाहर बयान कर रहा है। कुरान की आफाकियत देखिए, कुरान की वसअत देखिए, तो कुरान तमाम अहल किताब को, चाहे वो ईसाई क्यों ना हो, चाहे वो यहूदी क्यों ना हो, उनको भी खिताब करके कह रहा है तआलू इला कलिमतिन सवा, हमारे और तुम्हारे दरमियान आओ, हम इत्तेहाद कर रहे हैं मुसलमानों के साथ। मुसलमान खिताब कर रहे हैं, कुरान खिताब कर रहा है यहूदी के साथ, ईसाई के साथ, कि ए यहूदी ए ईसाई आओ इत्तेहाद कर लें। अजीब बात है, कुरान कहां कहां की बात कर रहा है और हम कहां हैं? कुरान कितनी मुसलमान की बात कर रहा है, और फिर वो बुनियाद भी बता रहा है कि इत्तेहाद किस बुनियाद पर हो सकता है। सबसे पहली बात तो ये समझ में आ रहा है कि इत्तेहाद का जो दायरा है वो इस्लाम से भी बड़ा है, इस्लाम के दायरे से भी बड़ा है। यानी हम मुसलमान होकर ईसाई और यहूदियों के साथ भी इत्तेहाद कर सकते हैं, नहीं कर सकते नहीं है, करना है, कुरान का हुक्म है, कुरान का हुक्म है, करना है। और किस बुनियाद के ऊपर करना है? कुरान बता रहा है इसी आयत में कि कलमतिन सवा बैनना व बैनकुम, उस एक बात के ऊपर, उस एक पॉइंट के ऊपर जो हमारे और तुम्हारे दरमियान मुश्तरक है। तो कुरान एक मेयार दे रहा है कि मुश्तरक जो चीज है ना, जो कॉमन पॉइंट है, जो सबके यहाँ एक है, उस एक पॉइंट के ऊपर हम इत्तेहाद कर सकते हैं। तो इससे कितनी बातें समझ में आती हैं इस आयत से, अगर इस आयत के ऊपर गौर करें। एक तो ये बात समझ में आती है कि चाहे जितने भी इख्तलाफ हों, जाहिर सी बातें हमारे में और ईसाइयों में और यहूदियों में, हमारे में और यहूदियों में कौन सा कॉमन पॉइंट, सारा इख्तलाफ ही इख्तलाफ है, हर चीज जो है वो मुख्तलिफ है, हमें कोई इतनी आसानी से मुश्तरक चीज नजर नहीं आती। लेकिन कुरान कह रहा है एक चीज तो है ना, एक चीज है, तमाम इख्तलाफात के बावजूद, तमाम इख्तलाफात के बावजूद एक चीज मुश्तरक, और वो है तौहीद। वो भी तौहीद को मानते हैं, यानी एक खुदा को मानते हैं, ईसाई भी एक खुदा को मानते हैं, यहूदी भी एक खुदा को मानते हैं, हम भी एक खुदा को मानते हैं। तो जब हम एक खुदा की मानने पर हम सब मुश्तरक हैं और तौहीद हमारे दरमियान मुश्तरक है, तो इस एक मुश्तरक बात के ऊपर इत्तेहाद हो सकता है। एक बुनियाद भी है कि मुश्तरक चीजों को बुनियाद बनाकर, मुश्तरकात को बुनियाद बनाकर हमारे अंदर इत्तेहाद हो सकता है। अच्छा, मैं यहाँ पर एक मरहला और बारीक बात मैं आपके सामने रख करूँ, बहुत बारीक है, और वो ये कि हम अगर यही जो कुरान कह रहा है कि तौहीद मुश्तरक है ईसाइयों में, यहूदियों में और इस्लाम में, अगर हम इसको गौर से देखें ना, तो फिर वो मुश्तरक चीज मुश्तरक दिखाई नहीं देगी। क्यों? इसलिए कि वो तौहीद जो ईसाइयों में है वो तस्लीस में बदल गई, यानी अब वो हकीकत में तौहीद बाकी नहीं रही, तस्लीस में बदल गई है। वो तीन खुदा को मानते हैं, ऐसा एक जो तीन है और ऐसा तीन जो एक है, पता नहीं क्या है वो, बहरहाल अब जो भी है, लेकिन वो तस्लीस के कायल है, हकीकत तौहीद के कायल नहीं है। बोलते हैं कि हम तौहीद के मानने वाले हैं, मगर असल में वो तौहीद के मानने वाले नहीं है, वो तस्लीस के कायल है। इसी तरह से यहूदियों में भी अगर हम देखते हैं तो जो तस्वुर तौहीद ही हमारे यहाँ है, आलम इस्लाम में है, वो तस्वुर तौहीद यहाँ है ही नहीं, बहुत दूर है। कहना क्या चाह रहा हूँ, वो बारीक बात क्या कहना चाह रहा हूँ, वो बारीक बात ये है कि इत्तेहाद के लिए जो हम कॉमन पॉइंट हम
तलाश करना चाहते हैं ना, वो कॉमन पॉइंट हकीकत में नहीं है, नाम का है। नाम का कॉमन पॉइंट है, बराए नाम है। तो कुरान हमें ये पैगाम देना चाह रहा है कि अगर बराए नाम भी कोई कॉमन पॉइंट मिले ना, उसी को पकड़ लो, उसी के ऊपर इत्तेहाद कर लो, इसी में तुम्हारी भलाई है। अब इसके ज्यादा इसमें जो है ना ज्यादा टकरना नहीं, इत्तेहाद करने के लिए, हाँ इल्मी बहस करने के लिए ठीक है, करो उलमा आपस में बैठे, मुस्लिम उलमा बैठे, ईसाई बैठे, यहूदी बैठे, आपस में गुफ्तगू करें कि नहीं तुम्हारे यहाँ तो इत्तेहाद ये तौहीद है सही है या नहीं, वो एक अलग बात है। मगर जहाँ बात इत्तेहाद की हो, समाजी इत्तेहाद की हो, तो वहां पर बराए नाम भी कॉमन पॉइंट हो तो हमें उसके ऊपर इत्तेहाद करना चाहिए और जरूरी है। अब इस मसले को अगर आप देखिए तो अब आलम इस्लाम में आइए कि आलम इस्लाम में जहां पर खुदा ये कह रहा है कि अगर एक कॉमन पॉइंट भी हो तो आलम इस्लाम से बाहर ईसाई और यहूदियों के साथ भी इत्तेहाद हो सकता है बल्कि करना है, तो जहां पर इतने इश्तराकात हैं, आप मुसलमानों के अंदर देखो कितने मुश्तरकात हैं। सबसे बड़ा जो इख्तलाफ है वो शिया और सुन्नी का है, ठीक है ना। अब इस इख्तलाफ के बावजूद देखिए कि कितनी चीजें सेम हैं, कितनी चीजें मुश्तरक हैं। ला इलाहा इल्लल्लाह कलमे तौहीद मुश्तरक है, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कलमे रिसालत मुश्तरक है, अल्लाह मुश्तरक है, कुरान मुश्तरक है, वाजिब है, रकत है, दोहर की चार रकत है, असर की चार रकत है, मगरिब की तीन रकत है, इशा की चार रकत है, बिल्कुल इसी तरह से, उसी तरह से सजदा है, उसी तरह से रुकू है, उसी तरह से तकबीरतुल इहराम है, उसी तरह से आसन है। बस फर्क ये है कि शिया खोल के नमाज पढ़ते हैं, अहले सुन्नत पाकिस्तान के नमाज पढ़ते हैं, तो बताइए मुश्तरक ज्यादा है या इख्तलाफ ज्यादा है? इख्तलाफ थोड़ा से है, यानी 90% मुश्तरक है। और ये जो मुश्तरक है ना, नाम का भी नहीं है, हकीकत में है, रियल में है। जो रियल में मुश्तरक है, कुरान सबसे बड़ी चीज, कुरान हमारे अंदर मुश्तरक है, जो सबके यहां बराबर है, कोई फर्क नहीं है। लेकिन लेकिन दुश्मन जो है, जो हत्ता जो चीजें मुश्तरक भी हैं और इतनी बड़ी हकीकत है, इसके बावजूद इसके अंदर जो है वो फैलाकर आपस में इख्तलाफ डालना चाहता है। मिसाल के तौर पर अफवाहें फैलाई जाती हैं कि वो शियों के यहाँ तो 40 पारे का कुरान है और ये है वो है, सरासर झूठ। झूठ की बुनियाद के ऊपर हमारे अंदर बहुत से इख्तलाफ तो झूठ है, जिसका सिरे से कोई कोई है ही नहीं, जिसकी हकीकत का झूठ झूठ कोई अता पता नहीं है। क्योंकि आप जाके देखिए, ये आलम इस्लाम, पूरे आलम इस्लाम का, चाहे वो किसी भी मजहब मिल्लत से हो, किसी भी सच्चे से हो, ये पूरे आलम इस्लाम की फख्र की बात है पूरी दुनिया में कि उसके पास खुदा की भेजी हुई किताब है, वैसे ही जैसे खुदा ने नाजिल किया। ये किसी के पास नहीं है दुनिया में, किसी के पास नहीं है। कोई भी मिल्लत, कोई भी कौम ये दावा नहीं कर सकती कि उसके पास खुदा की वही किताब मौजूद है जो खुदा ने भेजा है। तौरात में भी लोग खुद यहूदी कहते हैं कि नहीं ये वो वाली किताब नहीं है, बाइबल के सिलसिले में भी ईसाई कहते हैं कि नहीं ये वो वाली नहीं है, बाद में लिखी गई है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इस पूरी दुनिया में सिर्फ मुसलमान है, मुसलमान पूरे मुसलमान चाहे किसी भी फिरके के हों, उनको ये इफ्तिखार हासिल है, उनको ये फख्र हासिल है कि कह सकते हैं कि हमारे पास वही किताब मौजूद है जो खुदा ने भेजी है। लेकिन अफसोस की बात है कि कुछ लोग सिर्फ ये कि किसी को कुछ बुरा कहने, उनके ऊपर ये तुहमत लगाते हैं कि उनके यहाँ जो है वो 40 साल का कुरान है, ऐसा कुछ नहीं है।
निकले थाने में। जो कुरान आपके यहाँ है वो कुरान हमारे यहाँ है, जो कुरान हमारे यहाँ है वो कुरान आपके यहाँ है, कोई फर्क नहीं है। तो बहुत सी ऐसी बातें हैं जिसकी कोई बुनियाद ही नहीं है। तो अजीजों, इतने सब मुश्तरकात होने के बावजूद जो कि रियल है, फर्जी नहीं है, नाम के नहीं है, हकीकत है, इसके बावजूद अगर हम इत्तेहाद ना कर सकें तो ये हमारे अक्ल का फुतूर है। हम दूर हैं अहले बैत की तालीमात से, हम दूर हैं कुरान की तालीमात से, इसलिए हम इसको अनहोना समझ रहे हैं। ऐसा लगता है कि ये नामुमकिन सी चीज है, जबकि इतने सब मुश्तरक हैं। तो अजीजों, अब मैंने जो बात पहले कही है कि इमाम हुसैन की कश्ती इतनी वसी है कि इसके अंदर सब शामिल हैं, तो इसलिए कि हमें ये इमाम हुसैन के ही मकसद में दिखता है कि जहाँ पर बिना तफरीक मजहब व मिल्लत, चाहे वो किसी भी मजहब का मानने वाला हो, चाहे किसी भी दीन का मानने वाला हो, वो इमाम हुसैन के मकसद में हमें हाजिर मिलता है, चाहे वो मुसलमान ही क्यों ना हो। इंसानियत की बुनियाद के ऊपर, इंसानियत की बुनियाद के ऊपर, क्योंकि इमाम हुसैन ने जो दर्स दिया है वो दर्स इंसानियत है। इमाम हुसैन ने इंसानियत का दर्स दिया है और दर्स इंसानियत तमाम इंसानों में कॉमन है, तमाम इंसानों में, चाहे वो किसी भी मजहब का मानने वाला हो। इसीलिए हम देखते हैं कि इमाम हुसैन के दर पे हिंदू भी आते हैं, सिख भी आते हैं, ईसाई भी आते हैं, यहूदी भी आते हैं, हर मजहब के लोग आपको इस दर पे मिलेंगे। यह है इमाम हुसैन की कश्ती की वुसअत की दलील के इमाम हुसैन की दर पे, दर हुसैन पे आते हैं हर ख्याल के लोग। ये इत्तेहाद का मरकज है आदमी के लिए, पूरी इंसानियत के लिए इत्तेहाद का मरकज है। इसीलिए हमें इसी यहीं पर हमें बहुत से हिंदू भी मिलेंगे जो इमाम हुसैन की अदादारी करते हुए दिखाई देंगे, बहुत से सिख मिलेंगे जो इमाम हुसैन की अदादारी करते हुए दिखाई देंगे, और जाहिर सी बात है मुसलमान तो करेंगे ही, क्योंकि उनके नबी के नवासे का दम है, वो ना करेंगे तो कौन करेगा। तो समझ में ये आया कि इमाम हुसैन का गम मनाने के लिए मुसलमान होना जरूरी नहीं है, इंसान होना काफी है। अगर कोई इंसान इंसान है और उसका जमीर बेकार है और उसने इमाम हुसैन के ऊपर उस पर जो मजालिम हुए हैं, अगर वो समझ गया, न समझा तो एक अलग बात है, लेकिन अगर वो सुन लिया, समझ गया कि इमाम हुसैन के ऊपर कैसे मजालिम हुए और इमाम हुसैन ने पूरी इंसानियत की खिदमत करने के लिए कैसी कैसी कुर्बानी दी है, और अगर उसका दिल गमगीन नहीं होता है, तो इसका मतलब यह है कि उसके अंदर इंसानियत ही नहीं है। सलमान हुसैन का गम मनाने के लिए इंसानियत का मतलब यह है कि उसके अंदर इंसानियत नहीं है। इमाम हुसैन का गम इंसान की इंसानियत में, इंसान के खमीर में जुड़ा हुआ, इंसान के खमीर में, जो भी फर्जंद आदम, आदम आदम जो भी फर्जंद आदम है, वो इमाम हुसैन के गम के गमगीन है। ये तो तमाम इंसानों के लिए है ये बात, क्योंकि लोगों का जो रिश्ता है इमाम हुसैन का, वो इंसानियत की बुनियाद के ऊपर है। लेकिन अब तमाम आलम में, तमाम इंसानों में जो इमाम, जो मुसलमानों का रिश्ता है इमाम हुसैन से, वो एक मरहला आगे है। वो सिर्फ इंसानियत वाला नहीं है, वो उनके नबी के नवासा है, वो सरदार जवानान जन्नत है, वो अली मुर्तजा और फातिमा जहरा के लाल हैं, उनके ऊपर ये तमाम मसायब हुए हैं। तो एक तो मुसलमान का रिश्ता है वो सिर्फ इंसानियत का नहीं है, बल्कि अब रसूल से मोहब्बत का भी है, नहीं बल्कि इससे भी आगे, जो हमें कुरान में खुदावंद आलम ने कहा है कि कुल्ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्ला मवद्दत फिल कुर्बा, जिसके सिलसिले में मुक्तबला ने फरमाया कि हमें सिर्फ मोहब्बत ही नहीं बल्कि मवद्दत का भी रिश्ता है। तो जो जिसके अंदर इंसानियत का भी रिश्ता हो, मोहब्बत का भी रिश्ता हो, मवद्दत का भी रिश्ता हो, तो फिर वो कैसे
امام حسین کے غم میں غمگین ہوگا اور ان کی یاد میں ماتم بھی کرے گا۔ واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین سیدنا و مولانا ابوالقاسم محمد وعلى آله الطیبین الطاہرین۔